बनाओ बनाओ। अनार का जूस पीते हुए लेस भाई साहब, चम्मच भी नहीं छोड़ रहे लेस भाई साहब। ये देखो चिकनी साहब, जनानी दिखाना मन गंद बड़ा था। छोड़ते नहीं लेस भाई साहब। सांस भी नहीं लेते थे भाई साहब। एलन में भेजी एलन भाई साहब बहन जी ये देखिए आ ये गंदा कर देती है साहब, गंदा जूस तो पीना पड़ेगा। खट्टा है जी, खट्टा खट्टा है जी, खट्टा है जी। ये लास्ट पीना यार। ये भाई साहब कोई बेशक कुछ भी दे दो। मैं जूस पीऊंगा। अच्छा